आ चुके हैं तांगलिंग और ये जो है यहाँ कि का बेस कैंप जो कि हिमाचल प्रदेश के तहसील कल्पा में एक विलेज पड़ता है तांगलिंग, जहाँ से हमारी बाबा महादेव की किन्नौर कैलाश यात्रा शुरू होती है। और हम टोकन मिलेगा। यहाँ पर हम पहुँच चुके हैं और हमारा रजिस्ट्रेशन जैसे कि कंप्लीट है। आप देख सकते हैं बहुत लंबी चौड़ी लाइन लगी हुई है। डेली प्रतिदिन 300 से 400 भोले के भक्तों को दर्शन करने का मौका मिलता है। उसी के दौरान हम लोग आज आए हैं और अगर हमें मौका मिलता है तो हम कल सुबह बाबा के दर्शन करने के लिए निकलेंगे। बाकी अगले समय तक देखते हैं क्या होता है। हर हर महादेव।